नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप? बंद हो रही है नाक और जम रहा है कफ, ऐसे पाएं छुटकारा। लहसुन का सेवन, पॉल्यूशन के घातक असर और सर्दी से बचने के लिए लहसुन का इस्तेमाल खाने में ज़रूर करें। हो सके तो दिन में एक बार लहसुन की एक कली को कच्चा चबाकर खाएं। अगर ऐसा ना कर पाएँ तो दाल सब्जी में लहसुन का उपयोग ज़रूर करें। लहसुन की चटनी भी शरीर को गर्म रखने और नाक गले से जुड़ी दिक्कतों से बचाती है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना।